तो भाई आज देखेंगे 3 ऐसे ट्रैक्टर जो आपकी पहचान में भी नहीं आएंगे, क्योंकि हमारे किसान भाई इन्हें ट्रैक्टर नहीं बल्कि अपना बेटा मानते हैं और इनके मॉडिफिकेशन पर खुलकर खर्च करते हैं। और लास्ट वाले का तो मैं भी नहीं पहचान पाया था, तो देखते हैं आप पहचान पाएंगे या नहीं। नंबर 3 पर आता है ये ट्रैक्टर। तो बताओ ये कौन सा ट्रैक्टर है? ये है अर्जुन 605। हाँ मालूम है कि पहचान लिया होगा, मैंने भी पहली नजर में ही पहचान लिया था, लेकिन तब मानेंगे अगर पहले वाला बता दोगे। अब नंबर 2 पर है इससे भी हार्ड। अब ये बताओ तुम, ये था सोनालिका टाइगर 50। देखा तुम्हारे भाई ने तो पहचान भी लिया। और नंबर 1 देखने से पहले अगर आप भी किसान हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और नंबर 1 पर है ये, अगर दम है तो बताओ। ये था मेसी फर्गुसन 35। भाई ने क्या ही बना दिया ट्रैक्टर को।